तो हाय गाइस, तो आज मैं पहली बार वॉइस यूज़ करने वाला हूँ। तो आज हम लोग बनाने वाले हैं एक बोट का सीनरी बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले स्केल से मैंने लाइन मार ली। बहुत मुश्किल हो रही थी मुझे ये बनाने में, फिर भी मैंने ट्राई करके बनाया। तो पहले मैंने लाइन ड्रॉ की, उसके बाद फिर उनको जॉइन किया, फिर उसके बाद मैंने नीचे का लाइन बनाया। तो अब बारी आती है सन के बाद। अब बनाएंगे हम बोट, प्यारी सी क्यूट क्यूट छोटी सी बोट, और फिर उसके ऊपर एक फ्लैग भी बनाएंगे हम लोग, छोटी सा मिनी फ्लैग। फिर अच्छे से हम इसको शेड कर लेंगे, और ये अच्छे से फिर टिश्यू से इसको रब करेंगे, और ये बन गया हमारे प्यारे से। अच्छा लगे तो लाइक कर।